नमस्ते गुरुकुलियंस, आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन एट योर होम्स। सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू चैप्टर ऑफ पोल साइंस, दैट इज पावर शेयरिंग फॉर क्लास 10th। इन दिस चैप्टर वी विल रीड अबाउट हाउ पावर इज शेयर्ड अमंग डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट। बट बिफोर वी स्टार्ट दिस चैप्टर वी विल टेक अ शॉर्ट टूर ऑफ democracy that I think you might have gone in class 9th. So in class 9th we started with democracy. Pichle class mein humne democracy padha tha, democracy ke different forms padhe honge, right? And in that chapter we have come to know that all power does not rest with any one organ of the government. Democracy ke andar jo power sharing hoti hai wo kisi ek government ke paas puri tarah se नहीं होती है, राइट? इट मींस एन इंटेलिजेंट शेयरिंग ऑफ पावर अमंग लेजिस्लेटिव, अमंग जुडिशियरी एंड अमंग एग्जीक्यूटिव इज द वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ डेमोक्रेसी, और यू कैन से इट हैज गिवन अ स्ट्रेंथ टू डेमोक्रेसी, राइट? इन दिस चैप्टर वी विल स्टार्ट विद द स्टोरीज ऑफ टू कंट्रीज, वन इज द बेल्जियम, अनदर इज श्रीलंका। And before we start this story, let us take a brief synopsis that how democracy, or how you can say power sharing, is handled in democracy. Okay, so from this story, these two stories actually, we will come to a conclusion that how power sharing is important in democracy, or how you can say power sharing is the very important aspect of democracy, right? So let us see the story in brief, and then we will come to know that what is democracy and why power sharing is important. Before that, I would like you to go through these points. Well, as I have told you, that we'll look at the two situation here, accommodation in Belgium and accommodation in Sri Lanka, right? So if you look at the two situation, or if you go through the points that I have mentioned, you will come to know that the difference in accommodation between Belgium and Sri Lanka is entirely different. If you look at the structure of Belgium, let us see first, then we will come to know that Belgium is a small country in Europe. As you can see, it is smaller than the state of Haryana also. It has borders with France, Netherlands, Germany and Luxembourg. It has a population of little over 1 crore and about half, you can say about half of the population of Haryana, right? The ethnic composition, here is the word ethnic. So I'll describe that word later on, ethnic, but as of now you must understand that ethnic is a social division based on shared culture. For example, if I say we are Hindus, right? Then in Hindus we find a lot of division, right? In Hindus, Brahmins are also called Hindus, Rajputs are also called Hindus, people belonging to SC, ST, OBC groups are also called Hindus. So that is the word ethnic. So the ethnic composition of this small country is very complex. If you look at the composition, population composition, or you can say ethnic composition of this very place, Belgium, you will come to know that 59% of the Flemish region people, that 59% lives in the Flemish region and speaks Dutch. Another 40% people live in the Wallonia region and speak French. Remaining 1% of the Belgians speak German. So if you look at the overall, you see some people are of Flemish region but they speak Dutch, some people are from Wallonian region, they speak French, the remaining Belgians who are proper Belgian, they speak German. So yahan par ek problem to aa sakti hai, French speaking, German speaking, Dutch speaking, right? They will have different cultures, different traditions, different customs. एक ही जगह पर सारे लोग हैं, इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं पर क्लैश होने के चांसेस तो बहुत रहेंगे। एक देश में जहाँ पर अलग अलग ग्रुप के लोग, अलग अलग सोसाइटी के लोग, अलग अलग कल्चर के लोग रह रहे हैं, वहाँ पर
क्लैशेस होने के चांसेस तो बहुत ज्यादा रह सकते हैं, राइट। लेट अस सी इन द कैपिटल सिटी ब्रसेल्स। यू सी कैपिटल सिटी की अगर हम बात करें, विच इज द कैपिटल ऑफ बेल्जियम, ब्रसेल्स, 80% पीपल स्पीक फ्रेंच, 80% लोग फ्रेंच बोल रहे हैं एंड 20% आर डच स्पीकिंग। इट मीन्स माइनॉरिटी फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी, सी दीज आर देयर आर 20%, इट मीन्स दे कम इन माइनॉरिटी। सो द माइनॉरिटी 20% द फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी वॉज रिलेटिवली रिच एंड पावरफुल। ये हैं तो माइनॉरिटी बट दे आर रिच एंड पावरफुल, इट मीन्स जितने बड़े बड़े बिजनेस हैं आर कंट्रोल्ड बाय देम, ओके, बिग बिजनेसेस आर कंट्रोल्ड बाय देम, दे हैव लॉट ऑफ मनी, मोर एंड मोर इंडस्ट्रियलिस्ट आर फ्रेंच स्पीकिंग। सो द माइनॉरिटी फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटी इज रिलेटिवली रिच एंड पावरफुल, दिस वॉज रिजेंटेड बाय डच स्पीकिंग। नाउ आफ्टर दैट द मोर वैल्यू कम्स इज ऑफ डच, हु गॉट द बेनिफिट ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट एंड एजुकेशन मच लेटर, क्योंकि इनकी तादाद ज़्यादा थी तो इन्हें फ़ायदा मिला बाद में, ओके। तो एक ये भी हो सकता है, दिस लेड टू द टेंशन बिटवीन डच स्पीकिंग एंड फ्रेंच स्पीकिंग कम्युनिटीज ड्यूरिंग द 1950s एंड 1960s। देखो 1950 से लेकर 1960 का जो टाइम था उसमें डच और फ्रेंच स्पीकिंग के बीच में काफ़ी ज़्यादा टेंशन हुआ। क्यों? डच वालों का कहना था हम लार्ज नंबर में हैं तो देश के ऊपर ज़्यादा चीज़ों पर हमारा हक होना चाहिए, बट ऑन द कॉन्ट्रेरी हम क्या देख रहे थे कि जो फ्रेंच स्पीकिंग पीपल हैं वो बिजनेस को कंट्रोल कर रहे थे, वो पैसे वाले लोग थे, तो क्या था कि उनके हिसाब से चीज़ें मॉड्यूलेट की जाती थी। तो अच्छा, ब्रसेल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये ज़्यादा हमें एक्यूट दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि भैया यहाँ पर ब्रसेल्स में 80% लोग फ्रेंच हैं और 20% डच है, जिसका मतलब ये हुआ कि अगर पूरे देश का हम नक्शा देखें तो वहाँ पर डच स्पीकिंग ज़्यादा है, लेकिन अगर हम कैपिटल सिटी की बात करें तो वहाँ पर फ्रेंच ज़्यादा है। तो इसका मतलब ये कि कहीं ना कहीं एथनिक टेंशन होने का कारण बन सकता था, लड़ाइयाँ हो सकती थी, राइट। तो कैसे बेल्जियम ने इस चीज़ को सॉर्ट आउट किया, कैसे ये जो बहुत सारे लोग जो कि अलग अलग ग्रुप से बिलोंग करते हैं, कैसे बेल्जियम की गवर्नमेंट ने, कैसे बेल्जियम के लोग ने इन्हें एक प्लेटफॉर्म पर लाया, इनको एक प्लेटफॉर्म पर यू कैन से एक कंट्री के अंदर बिना किसी प्रॉब्लम के मोल्ड किया, बिना किसी टेंशन के, राइट। लेट अस सी हाउ। सो दिस एकोमोडेशन एंड द प्रॉब्लम, हाउ डिड दे रिजॉल्व दिस कंफ्लिक्ट, दैट विल सी लेटर ऑन। लेट अस फर्स्ट अंडरस्टैंड एकोमोडेशन इन श्रीलंका, राइट। लेट अस एक्चुअली कंपेयर द सिचुएशन। श्रीलंका हैज़ डाइवर्स पॉपुलेशन। श्रीलंका कहाँ है? इट इज़ अनदर कंट्री विच इज़ यू नो, श्रीलंका इज़ एन आइलैंड नेशन, आपको पता होगा बिकॉज इट इज़ सराउंडेड बाई वाटर फ्रॉम ऑल साइड्स। सो श्रीलंका इज़ बेसिकली एन आइलैंड नेशन, वेरी फ्यू किलोमीटर्स अवे फ्रॉम द साउदर्न कोस्ट ऑफ तमिलनाडु। तमिलनाडु से साउदर्न कोस्ट की तरफ आगे बढ़ेंगे तो यू विल टच द श्रीलंकन बॉर्डर्स, राइट, वाटर बॉर्डर्स। इट हैज़ अबाउट 2 crore पीपल, अबाउट द सेम। सो द पॉपुलेशन इज अप्रॉक्स 2 crore, मीन्स यू कैन से एज मच एज इन हरियाणा। हरियाणा के अंदर भी लगभग इतनी ही पॉपुलेशन है जितने श्रीलंका की, राइट। इट हैज़ 2 crore पीपल एज मच एज इन हरियाणा, यू कैन से लाइक एनी अदर नेशन इन द साउथ एशियन रीजन। श्रीलंका हैज़ डाइवर्स पॉपुलेशन। श्रीलंका के पास भी पॉपुलेशन काफ़ी डाइवर्स है। द मेजर सोशल ग्रुप्स आर द सिन्हाला स्पीकर्स। सिन्हाला स्पीकर्स हैं जो कि 74% यहाँ पर हैं, इट मीन्स ऑफकोर्स दे आर इन मेजॉरिटी, राइट। एंड द तमिल स्पीकर्स दे आर 18%, और तमिल स्पीकर्स हैं बेसिकली वो तमिलियंस हैं जो इंडिया से ही माइग्रेट होकर गए होंगे। सो इन द कंट्री तमिलियंस आर डिवाइडेड इन टू 2 sub groups, राइट। वन इज़ द तमिल नेटिव ऑफ द कंट्री, एक वो लोग जो बिल्कुल तमिल नेटिव हैं जो कि श्रीलंकन तमिल कहलाते हैं, श्रीलंकन तमिल्स, राइट। कुछ लोग जो ब्रिटिशर्स के टाइम पे प्लांटेशन वर्कर्स के रूप में इंडिया से गए थे श्रीलंका में और वहाँ पर चाय की खेती करवाई जाती थी उनसे, बाद में व्हेन द कंट्री गॉट फ्रीडम दे वर कॉल्ड
कि भाई आप अपने वतन लौट जाओ, तो दे सेड नो सिंस वी आर लिविंग हियर फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, हमारे बाप दादा यहीं से रहने लगे. तो उन्होंने क्या किया, वो वहीं पर बस गए. दे वर नोन एज इंडियन तमिल्स. सो श्रीलंकन तमिल्स आर बेसिकली इन द नॉर्थ एंड ईस्ट ऑफ द कंट्री. जो श्रीलंकन तमिल्स हैं वो श्रीलंका के नॉर्थ या ईस्टर्न पार्ट में हैं. मोस्ट ऑफ द सिन्हाला स्पीकिंग पीपल आर बुद्धिस्ट वाइल तमिल्स आर हिंदूज और मुस्लिम्स. अच्छा, यहाँ पर जो श्रीलंका के अंदर जो सबसे ज़्यादा बड़ा धर्म है वो है बुद्धिज़्म, जो कि भगवान बुद्ध ने वहाँ जाकर फैलाया था. लेकिन जो बाकी लोग हैं इंडियन तमिल्स, दे आर आइदर क्रिश्चियन, राइट, मुस्लिम्स, कन्नड़, तेलुगु स्पीकिंग पीपल, राइट. सो मोस्ट ऑफ द सिन्हाला स्पीकिंग पीपल आर बुद्धिस्ट वाइल मोस्ट ऑफ द तमिल्स आर हिंदू और मुस्लिम्स. देयर आर अबाउट 7% क्रिश्चियन हु आर बोथ तमिल एंड सिन्हाला. सो क्रिश्चियंस आर बेसिकली 7% हु आर बोथ तमिल ऑल्सो एंड सिन्हाला स्पीकिंग ऑल्सो. नाउ लेट अस इमेजिन कि श्रीलंका में क्या हुआ होगा. अगर हम श्रीलंका और बेल्जियम के सिचुएशन को देखें तो मुझे लगता है कि बेल्जियम का सिचुएशन ज़्यादा कम्प्लेक्स है, राइट. तो हम ये देखेंगे कि कैसे बेल्जियम ने अपने सिचुएशन को ठीक किया, कंट्री को आगे बढ़ाया, उन्होंने क्या कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चेंजेस किए, कोई अमेंडमेंट्स किए. श्रीलंका ने क्या आपने कोई कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस किया, कोई अमेंडमेंट्स किया. लेकिन ये चीज़ें हम अगली वीडियो में समझेंगे. आज आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे पूरी तरह से, एक बार रीड करेंगे, फिर वीडियो देखेंगे, और आगे की वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि कैसे मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन जो कि श्रीलंका में था, उन्होंने अपने ग्रुप्स के बीच एकोमोडेट नहीं किया और क्या प्रॉब्लम्स आई. बेल्जियम के लोगों ने कैसे अपने आप को एकोमोडेट किया और उन्हें क्या प्रॉब्लम्स नहीं आई, राइट. सो दिस विल डिस्कस इन द नेक्स्ट लेक्चर. टिल देन स्टे हेल्दी, स्टे सेफ.